वेलकम टू आनंद ब्लॉग्स। मैं हूं एके। भारतीय आज बात करेंगे पंच तुलसी के बारे में। कमजोर इम्यूनिटी, सर्दी खांसी और बदलते मौसम की परेशानी। पंच तुलसी ड्रॉप्स विद जिंजर 30 मिलीलीटर। 5 प्रकार की तुलसी और अदरक से बना हर्बल फॉर्मूला। मुख्य फायदे: इम्यूनिटी सपोर्ट, सांस और गले की सेहत में मदद, सर्दी खांसी में सहायक, डाइजेशन सपोर्ट, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर। कैसे इस्तेमाल करें? कुछ ड्रॉप्स गुनगुने पानी, चाय या शहद में मिलाएं। स्पेशल, हर्बल और नेचुरल, ट्रैवल फ्रेंडली। 30 मिलीलीटर बोतल, फ्री शिपिंग। आज ही ऑर्डर करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। 7